इसका जो लक्षण होता है वो होता है खांसी, बुखार, बलगम का आना, खांसी में खून का आना, वजन का गिरना, भूख कम हो जाना। तो ये लक्षण तो सिर्फ टीबी के नहीं होते, खांसी दमे में भी होती है, ब्रोंकाइटिस में भी होती है, निमोनिया भी होती है। तो इसको कैसे पहचानें? तो अगर किसी को खांसी बुखार 2 हफ्ते से ज्यादा रहती है तो उसको ये सोचना चाहिए कि ये टीबी हो सकती है। और इसके डायग्नोसिस के लिए सबसे सिंपल तरीका होता है कि स्प्यूटम का टेस्ट करना, मतलब बलगम को 3 बार लगातार टेस्ट करते हैं माइक्रोस्कोप में, तो उसमें ये जीवाणु दिख जाते हैं। लेकिन इसके अलावा कुछ और भी टेस्ट होते हैं, जैसे उनका कल्चर करना, और समय के साथ हमारे पास एडवांस टेक्निक्स भी आ गई है जिसको कि मॉलिक्यूलर बेस्ड टेस्ट कहते हैं, जिसको जीन एक्सपर्ट शायद आप लोगों ने कभी सुना हो, जो कि 2 घंटे में पता चल जाता है कि ये टीबी है या नहीं है।